जी तो गाइज आज फिर हम एक रिएक्शन वीडियो के साथ आए हैं। अभी देखते हैं कि किस टाइप का रिएक्शन होता है और वीडियो में हमने देखना है कि क्या ये इंडिया में इस तरह फन और इस तरह आम रूटीन में हो जाता है। इंडिया में बहुत ही हैवी फन होने वाला और बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाली है। आइए देखते हैं हम कि क्या बनता है इस वीडियो में। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त है यार कि अगर आप चैनल पे नहीं है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दें ताकि हमारी हर आने वाली न्यू वीडियो आपको जल्दी मिल जाए। और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए दोस्तों, क्योंकि आप हमसे मोहब्बत करेंगे तो हम आपके लिए अच्छी अच्छी वीडियो बनाते रहेंगे। आपकी मोहब्बत का शुक्रिया। तो चलिए दोस्तों हम अपनी वीडियो शुरू करते हैं कि वीडियो में क्या होता है। अच्छा ये भी ट्रेलर है। Look at this dude. Wait till कुछ you see अच्छा ही होने वाला है। देखते क्या बनता है। ओए यार कर दी पैरी पिटोले वो तेरी लगा दी दौड़ उससे तो। ओए यार लगा दी उससे दौड़। अच्छा जूता भी उतर गया बेचारे का। जूता भी उतर गया। ओ तेरी देखो यार बाद में दिखाई भी जा रहे। कोई इनकी कूट नहीं लगाता, मेरा ख्याल है वो तोड़ने लगा लगता है। वो नहीं मार रहा, वो कह रहा मैंने इसे तोड़ना ही है। और चल भाई माफ कर दे, वो प्रैंक कर रहे हैं, छोड़ दे। ले जी अब जो ये तो हद्दी हो गई यार। Back of his neck looked like a Sterling steak burger. Oh, he tried it. जी तो दोस्तों आपने वीडियो देखा, आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और शेयर करें और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर दें ताकि हमारी आने वाली न्यू वीडियो आपको जल्दी मिल जाए। और बेल के ऊपर क्लिक जरूर कीजिए। तो गाइज हमें दे इजाजत, हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।